नमस्कार दोस्तों। जैसा कि हम सब जानते हैं सीज़न बदल रहा है। सर्दी से हम गर्मी की ओर जा रहे हैं। घर में एसी आपके ऑन हो रहे हैं, गाड़ी में एसी आप ऑन कर रहे हैं। तो बहुत कॉमन प्रॉब्लम है खासकर दिल्ली के लोगों में और हिंदुस्तान के अंदर। जब सीज़न बदलता है हम बहुत ज़्यादा क्रॉनिक कोल्ड और कफ की तरफ बढ़ जाते हैं, जिसको इनिशियल आप साइनोसाइटिस की स्टेज बोल सकते हैं। नज़ला और जुकाम देसी भाषा में जिसको बोला जाता है। तो आइए आज बात करते हैं किस तरीके से हम इससे दूर रह सकते हैं और इस प्रॉब्लम से 100% हम क्योर पा सकते हैं अपने जीवन के अंदर, और योग के माध्यम से हम किस तरीके से अपनी इस काया को, इस शरीर को निरोगी बना सकते हैं। तो बात करते हैं नज़ला, जुकाम, साइनोसाइटिस, कोल्ड एंड कफ। योग में कुछ मुद्राएं और क्रियाएं हैं जिनके द्वारा आप अपने शरीर की ऊष्मा को इंक्रीज भी कर सकते हैं और डिक्रीज भी कर सकते हैं। और बात करते हैं साइनस की कि साइनस है क्या। बेसिकली आपकी नासिका रंध्र में जो पॉलिप्स हैं उसके अंदर आपके मांस की फॉर्मेशन का बढ़ जाना। अधिकतर लोग बोलते हैं हड्डी बढ़ गई मेरी। नाक में हड्डी बढ़ने का कोई प्रायोजन नहीं है। नाक में आपका मांस फॉर्मेशन हो सकता है, कुछ म्यूकस की ब्लॉकेज हो सकती है, जिसके कारण वो धीरे धीरे आपको सीजनल चेंज के अंदर ज़्यादा प्रॉब्लम दे सकता है। तो हम बताते हैं योग के अंदर किस आसन को करने से या किस प्राणायाम को करने से या किस क्रिया को करने से आप इस आसन से, इस समस्या से समूल रूप से अपने आप को ठीक कर सकते हैं। सबसे पहला जो मैं हमेशा कहता हूं, महाप्रभु जी का दिया हुआ जीवन तत्व साधन, जिसको मात्र 3 वर्ष के बच्चे से लेकर 100 वर्ष के एक प्रौढ़ अवस्था के व्यक्ति को, बुजुर्ग व्यक्ति को भी कर सकते हैं। आपकी शारीरिक क्षमता के अनुसार उसको आसनों को ढाला जाता है, जिसमें प्रमुखतः नाड़ी तान, शुष्क नौली, नाभि चालन, अंत्र चालन, बाल मचरण, नाड़ी संचालन। ये आपकी बॉडी की जो 72,000 वेन्स एंड नर्व्स हैं, विच इंक्लूड सुषुम्ना ऑल्सो, उसको जागृत करता है, उसको ऊर्जावान बनाता है, ताकि हमारा जो सेल्फ रिपेयरिंग सिस्टम है बॉडी का, वो एक्टिवेट होके जितने भी हमारी इम्यूनिटी बूस्टर्स हैं बॉडी के, दे मेक इट एक्टिवेटेड विद दैट। और आपकी नाना प्रकार की जो लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स हैं उसको वो कैसे दूर करता है। इसके बाद हम करते हैं कुछ मुद्राएं। सूर्यभेदी प्राणायाम। जब आप गर्मी की तरफ जा रहे हैं तो आप चंद्रभेदी प्राणायाम करेंगे, अगर आप सर्दी की तरफ जा रहे हैं तो आप सूर्यभेदी प्राणायाम, अपने शरीर को, ऊष्मा को स्टेबलाइज करने के लिए। इसके साथ साथ आप करते हैं जल नीति। पानी स्पेसिफिक तरीके से मेडिकेट किया जाता है। गुरुदेव ने लगभग 17 से 18 तरीके का मेडिकेटेड वाटर बताया गया है जल नीति करने के लिए। जल नीति सिमिलर कि आपकी जो श्वसन प्रणाली है, उसका जो पैसेज है, उसका जो रास्ता है, जो आपका ब्रोंकाइल पाइप है, उसका जो कंजेशन आ जाता है ड्यू टू द पॉल्यूशन और योर साइनस और योर म्यूकस, उसको क्लीन करने को हम जल नीति की संज्ञा देते हैं। इसके साथ साथ आपको सूत्र नीति का प्रैक्टिस करना है, स्टार्टिंग विद 1 नंबर ऑफ नीति एंड गोइंग अप टूवर्ड्स 6 to 7 नंबर, ताकि आपका जो पैसेज है, जो मांस पड़ा हुआ है, आप जैसे देखो रस्सी को आप पत्थर पे भी घिसे तो उस पर निशान छोड़ती है। सेम प्रोसेस गुरुदेव ने अपनाया और आपकी नासिका रंध्र में वो रस्सी को डालकर हम आपके मुखारबिंद से निकालते हैं। एंड इट्स एन एडवाइस, डोंट डू इट व्हाइल लुकिंग एट द टेलीविजन और जस्ट रीडिंग द बुक। इट इज़ लाइक अ शल्य चिकित्सा। आपकी ऑपरेशन जैसे आप एक डॉक्टर ही करता है, जो ऑथराइज्ड है, जो एक्सपीरियंस है इसके अंदर। Similarly, you have to learn this under the guidance of a guru or a yoga teacher who is already qualified from a dignified university or some ashram. क्योंकि देखे दिखाए करे योग, चीजें काया बढ़े योग। देख दिखा के योग करने से आपका रोग बढ़ भी सकता है, और जब रोग बढ़ता है तो वो किस तरफ बढ़ेगा, ये एक आचार्य है तो आपकी देखरेख, उनकी देखरेख में अगर हम कर रहे हैं तो हम उस समस्या से बाहर आ सकते हैं। अदरवाइज हमें अपने स्पेलिंग भी गलत लिखे हुए गलत नहीं लगता। वी नीड अ टीचर टू रेक्टिफाई अस। सो ये सब क्रियाएं करने से आपको इस प्रॉब्लम में सॉल्व होता है। अब इसके कारण आपको कफ हो जाता है, म्यूकस की फॉर्मेशन कई बार बढ़ जाती है। तो उसके लिए एक छोटा सा फॉर्मूला गुरुदेव का दिया हुआ है। द्राक्ष होता है, किशमिश जिसको बोलते हैं, पीली तरह की किशमिश लीजिए, 30 दाने काउंट कीजिए, 300 ml पानी लीजिए, थोड़ी सी लगभग 10 से 15 ग्राम धागे वाली मिश्री, उसको बॉईल कीजिए। जब उबल के पानी आपका आधा रह जाए उसको फिल्टर कर लीजिए। फिल्टर करने के बाद प्रेस द किशमिश विद द स्पून सो दैट उसका भी एसेंस, जो रस है, वो आपके पॉट में आ जाएगा। एंड यू हैव टू ड्रिंक इट लाइक यू ड्रिंक योर टी।
सिप सिप करके इसको पिएंगे, लूप वार्म से थोड़ा सा ज़्यादा वार्म हो, ताकि आपके गले को भी तरावट दे और आपकी लंग्स की क्लैरिटी भी पूरी करे। इसका अभ्यास 3 दिन लगातार करेंगे आप, 1 दिन, 2 दिन, थर्ड डे के बाद आप 3 दिन का गैप देंगे, क्योंकि ये थोड़ा गर्म है तो इसलिए थोड़ा संयम से इसको प्रयोग करना है। आपको मात्र 15 से 20 मिनट में उस म्यूकस में और कफ में आपको आराम मिलेगा। बट ज़रूर ध्यान दीजिए, ये उन्हीं को करना है जिनकी बॉडी में कफ की मात्रा बढ़ रही है, खांसी रूखी नहीं है, बलगम वाली खांसी है। तो इसको आप प्रयोग कीजिए। और किसी भी तरह का आपका कुछ क्वेश्चन है या प्रयोग है, आप निःशुल्क हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, आप हमसे वार्तालाप कर सकते हैं, अपने क्वेश्चन भेज सकते हैं हमारे फेसबुक पेज पे जुड़ के, या इंस्टाग्राम पे, या यूट्यूब पे। इसके लिए आज के लिए इतना ही। आगे आने वाले समय में हम और प्रोग्राम्स आपके लिए लाएंगे और नाना प्रकार के विषय हम आपके लिए चूज करेंगे। आपका भी कोई सजेशन हो या ऐसी कोई प्रॉब्लम हो जिसको आप चाहते हैं हम कवर करें, योर सजेशंस आर मोस्ट वेलकम टू मेक दिस मोर इंटरेक्टिव एंड इंफॉर्मेटिव अबाउट यू। थैंक यू।